अदा गुजराती तेजपत्र डालचीनी काश्मीरी कावा आउ चा मसला ये सब को मिसेकी ऑब्वियसली चाह ही बनाऊँगी। यहाँ है गोटे स्पेशलिटी जोटा कि शीत दिने पीवा बहुत भल लगे। आ जदि आपण को स्पेशली ठंडा होती कि आपण को काश हो टाइम रे भी यहाँ पीले आपण को बहुत रिलैक्स फील हम। जेहेतु सब प्रकार हर्ब्स मिसी तो आपण को एक्स्ट्रा किसी ऐड करिया दरकार नहीं। ये तुलसी हेरिका भी अच्छी। यहाँ 5 ରୁ 7 मिनिट सिम रे बसई देवे। फुटीगले हनी मिश्री गुड़ कौन सी प्रकार सुगर जोटा आपण को यूज करते आपन को पसंद सेटा पकईकी एंजॉय करंतु। जंती मु इना चाहूँ एंजॉय करी। थैंक यू।